दोस्तों कल से भारतीय प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी G20 के मीटिंग के लिए जापान में उपस्थित है और इस बीच में उनका जापानीज प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ भी बायलैटरल मीटिंग हुआ है। दोस्तों इन मीटिंगों में से जापानीज प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे के साथ भारतीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का मीटिंग काफी महत्वपूर्ण था, क्योंकि इस मीटिंग में दोनों कंट्री के बीच में इकोनॉमिक कोऑपरेशन के साथ साथ इंडो पैसिफिक रीजन में चाइनीज दबदबा को कम करने के लिए भी बातचीत हुआ है। दोनों कंट्री के बीच में नेवल कोऑपरेशन के साथ साथ मिलिट्री कोऑपरेशन को लेके बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग हुआ है। और दोस्तों इस मीटिंग में सबसे बड़ा खास बात था जापानीज प्राइम मिनिस्टर की तरफ से इंडिया के लिए US-2 एयरक्राफ्ट का जो ऑफर था उसको लेके। दोस्तों 2016 के बाद 2019 में ये पहली बार इंडिया और जापान के बीच में एम्फीबियस एयरक्राफ्ट खरीदारी को लेके बातचीत हुआ। तो दोस्तों मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानने का कोशिश करते हैं कि इंडिया और जापान के बीच में US-2 एयरक्राफ्ट को लेके क्या बातचीत हुआ है और US-2 एयरक्राफ्ट इंडिया के लिए कितना महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये पहली बार जापानीज प्राइम मिनिस्टर की तरफ से इंडिया को US-2 एयरक्राफ्ट बेचने को लेकर बातचीत उठाया गया। इंडिया और जापान का मीटिंग के बाद जापान की तरफ से जो प्रेस रिलीज किया गया उसमें बताया गया है कि दोनों कंट्री के बीच में एक फ्री और ओपन इंडो पैसिफिक रीजन को लेकर बातचीत हुआ है और दोनों कंट्री के बीच में आने वाले कुछ महीनों के अंदर 2+2 डायलॉग भी होगा। दोनों कंट्री रीजनल कोऑपरेशन के साथ साथ मिलिट्री और डिफेंस टेक्नोलॉजी में भी कोऑपरेशन करना चाहता है, जिनमें US-2 एयरक्राफ्ट एक बहुत ही महत्वपूर्ण। दोस्तों जापान की तरफ से इंडिया को इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना का बढ़ता हुआ दबदबा और इलीगल ऑक्यूपेशन को लेकर भी खतरा जताया गया और इंडो पैसिफिक रीजन को सुरक्षित रखने के लिए और फ्री एंड ओपन ट्रेड के लिए दोनों कंट्री एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। जबकि फॉरेन सेक्रेटरी विजय गोखले अपने प्रेस रिलीज में इंडिया और जापान के बीच में US-2 को लेकर कोई बातचीत हुआ है कि नहीं इसके बारे में कुछ नहीं बताए, पर उन्होंने इंडो पैसिफिक रीजन के लेके और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा बताया गया JAI मतलब जय, जिसे हम जापान, अमेरिका और इंडिया कोऑपरेशन ग्रुप के नाम से भी जानते हैं, उसको लेके जो बातचीत हुआ है उसके बारे में बताया गया। दोस्तों इंडिया और जापान के बीच में करीबन 6 साल से US-2 एयरक्राफ्ट खरीदारी को लेके बातचीत चल रहा है, पर इस 6 साल के अंदर ये बातचीत किसी भी नतीजे तक नहीं पहुंचा है। दोस्तों इंडियन नेवी को US-2 जैसा एम्फीबियस एयरक्राफ्ट का बहुत जरूरत है, क्योंकि इस एयरक्राफ्ट को पानी के सतह के ऊपर लैंड और पानी के सतह के ऊपर से टेक ऑफ भी किया जा सकता है और इस वजह से इस एयरक्राफ्ट द्वारा सर्च एंड रेस्क्यू के लिए इंडियन नेवी को काफी मदद मिल सकता है। दोस्तों G20 मीटिंग के साइडलाइन में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और शिंजो आबे के बीच में करीबन 15 मिनट तक लंबा बातचीत चला, जिस बातचीत में दोनों कंट्री के बीच में इकोनॉमी, ट्रेड और इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड बातचीत के साथ साथ डिफेंस कोऑपरेशन के बातचीत भी हुआ है। जबकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तरफ से जापान को इंडिया में हाई स्पीड रेलवे कंस्ट्रक्शन और नॉर्थ ईस्ट में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी इन्वाइट किया गया है। दोस्तों माना यह जा रहा है कि आने वाले कुछ महीनों में इंडिया और जापान के बीच में जो 2+2 डायलॉग होगा उसमें US-2 एम्फीबियस एयरक्राफ्ट खरीदारी को लेके कुछ फाइनल बातचीत होगा। दोस्तों अभी चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं कि US-2 एयरक्राफ्ट क्या है और इंडिया कितने अमाउंट में और किस शर्त के साथ ये एयरक्राफ्ट खरीदना चाहता है। दोस्तों US-2 या फिर शिनवेवा US-2 जापान का द्वारा बनाया हुआ एक शॉर्ट टेक ऑफ और लैंडिंग एयर सी रेस्क्यू एयरक्राफ्ट है। इस एयरक्राफ्ट को सी प्लेन जैसे समुद्र के सतह के ऊपर लैंड और समुद्र के सतह के ऊपर से टेक ऑफ भी किया जा सकता है। फिलहाल ये एयरक्राफ्ट जापानी सेल्फ डिफेंस फोर्स द्वारा इस्तेमाल किया जाता है और माना जा रहा है कि इस एयरक्राफ्ट द्वारा जापान अपना पुराना हो चुका US-1 एयरक्राफ्ट को रिप्लेस करेगा। इसके अलावा इस एयरक्राफ्ट को फायर फाइटिंग में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि ये एयरक्राफ्ट आसानी से 15 टन पानी लेके भी उड़ान भर सकता है। दोस्तों जापान द्वारा इस एयरक्राफ्ट को 2003 में दुनिया के सामने लाया गया, जबकि 2007 में इसको जापानीज मैरीटाइम डिफेंस फोर्स में शामिल किया गया और 2003 से लेकर अब तक जापान द्वारा करीबन ऐसा 4 एयरक्राफ्ट बनाए जाने का बात सामने आया है। पर दोस्तों ये 4 एयरक्राफ्ट या इससे अधिक एयरक्राफ्ट बना है इसके बारे में कोई पुख्ता सबूत नहीं है, क्योंकि किसी फोरम में बताया गया है कि जापान के पास ऐसा 4 एयरक्राफ्ट है, जबकि 2018 में ये एक बार बताया गया था जापान एक सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में ऐसा 6 एयरक्राफ्ट को डिप्लॉय किया है। दोस्तों भारत ऐसा 12 से 18 एयरक्राफ्ट खरीदना चाहता है, वो भी $1.65 बिलियन के कीमत में। दोस्तों माना जा रहा है कि इस एयरक्राफ्ट में कुछ संख्या में एयरक्राफ्ट जापान से डायरेक्ट परचेस किया जाएगा, जबकि कुछ संख्या में एयरक्राफ्ट इंडिया में मेक इन इंडिया के तहत बनेगा। दोस्तों भारत अगर ये एयरक्राफ्ट को खरीदता है तो माना जा रहा है कि इसको अंडमान निकोबार आइलैंड में डिप्लॉय किया जाएगा और इस एयरक्राफ्ट को सर्च एंड
रेस्क्यू के साथ साथ मैरीटाइम पेट्रोलिंग में और चाइनीज जहाजों को इंडियन ओशन में ढूंढने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों 2016 में आखिरी बार इस एयरक्राफ्ट का खरीदारी को लेकर इंडिया और जापान के बीच में बातचीत चला था। तब हमें सुनने को आया था कि जापान की तरफ से करीबन $113 मिलियन हर एक एयरक्राफ्ट का प्राइस कम भी किया गया था और आशा किया जा रहा था कि 2016 के अंत तक इस एयरक्राफ्ट का डील साइन हो जाएगा। पर दोस्तों कुछ कारण के चलते इस एयरक्राफ्ट का डील साइन नहीं हुआ। पर किस कारण से ये डील 2016 में साइन नहीं हुआ उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। फिर 2018 में जापानीज डिप्लोमेट जो इंडिया में डिप्लॉय है उनके द्वारा दिया गया एक इंटरव्यू में हमें पता चला कि इंडिया और जापान के बीच में ये एयरक्राफ्ट खरीदारी को लेकर बातचीत अभी भी चल रहा है और माना जा रहा है कि इंडिया शायद थोड़ा ज्यादा संख्या में ये एयरक्राफ्ट टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में खरीदना चाहता है। इंडिया के अलावा जापान इस एयरक्राफ्ट को इंडोनेशिया और थाईलैंड को भी बेचना चाहता है, जबकि ग्रीस इस एयरक्राफ्ट को एज ए फायर फाइटिंग एयरक्राफ्ट हिसाब से खरीदना चाहता है। दोस्तों चलिए अभी जानने का कोशिश करते हैं कि इस एयरक्राफ्ट का खासियत क्या है। दोस्तों इस एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करने के लिए 11 जन का क्रू का जरूरत होता है, जबकि इस एयरक्राफ्ट में 20 पैसेंजर या फिर 12 स्ट्रेचर का जगह भी है। इस एयरक्राफ्ट का लंबाई करीबन 33.46 मीटर है, जबकि चौड़ाई करीबन 33.15 मीटर है और इस एयरक्राफ्ट का ऊंचाई है करीबन 9.8 मीटर। एयरक्राफ्ट का टोटल विंग एरिया 135.8 मीटर स्क्वायर है, जबकि इस एयरक्राफ्ट का एम्प्टी वेट 25,630 केजी है। ये एयरक्राफ्ट करीबन 43,000 केजी वजन के साथ समुद्र के सतह के ऊपर से टेक ऑफ कर सकता है, जबकि करीबन 47,700 केजी मैक्सिमम वेट के साथ ये एयरक्राफ्ट जमीन में बना हुआ किसी भी रनवे के ऊपर से टेक ऑफ कर सकता है। इस एयरक्राफ्ट में पावर देने के लिए 4 रॉयल्स रॉयस AE2100J टर्बोप्रॉप एयरक्राफ्ट इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें से हर एक इंजन का क्षमता करीबन 3,424 किलोवाट है। ये 4 इंजन के अलावा इस एयरक्राफ्ट में एक LHTEC T800 टर्बोशैफ्ट बाउंड्री लेयर कंट्रोल कंप्रेसर का भी इस्तेमाल किया गया है, जिसका क्षमता करीबन 1017 किलोवाट है। इस एयरक्राफ्ट में जो 4 प्रोपेलर इस्तेमाल किया गया है, इसमें हर एक प्रोपेलर में 6 ब्लेड होता है और इस एयरक्राफ्ट का मैक्सिमम स्पीड है 560 किलोमीटर पर आवर और क्रूजर स्पीड है 480 किलोमीटर पर आवर। एयरक्राफ्ट का मैक्सिमम रेंज है 4,700 किलोमीटर और मैक्सिमम सर्विस सीलिंग है 7,200 मीटर। मतलब ये एयरक्राफ्ट जमीन से करीबन 7,200 मीटर की ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है। दोस्तों इस एयरक्राफ्ट का जो सबसे खास बात है वो है इसका टेक ऑफ और लैंडिंग डिस्टेंस। इस एयरक्राफ्ट को जमीन में स्थित किसी भी रनवे में सिर्फ 490 मीटर के डिस्टेंस में ही टेक ऑफ किया जा सकता है, जबकि जमीन में लैंड करने के लिए इस एयरक्राफ्ट को करीबन 1500 मीटर लंबा रनवे का जरूरत पड़ता है, जो इस जैसे भारी एयरक्राफ्ट के लिए काफी छोटा रनवे है। जबकि समुद्र के सतह के ऊपर या पानी के सतह के ऊपर देखे तो ये डिस्टेंस काफी कम है। ये एयरक्राफ्ट पानी के सतह के ऊपर सिर्फ 280 मीटर के डिस्टेंस में ही टेक ऑफ कर सकता है, जबकि लैंडिंग करने के समय इसे सिर्फ 330 मीटर लंबा पानी का सतह का जरूरत पड़ता है। मतलब ये एयरक्राफ्ट खाली समुद्र नहीं बल्कि इंडिया में बना हुआ किसी भी छोटा आकार के लेक या फिर बड़ा आकार के नदी के ऊपर भी लैंड और टेक ऑफ कर सकता है। दोस्तों इस एयरक्राफ्ट का खरीदारी को लेके दुनिया में 2 कंट्री को ही परेशानी है। सबसे पहला कंट्री है चाइना, क्योंकि चाइना जानता है कि इंडिया द्वारा इस एयरक्राफ्ट को चाइना के खिलाफ ही इस्तेमाल किया जाएगा। पर दोस्तों ये भी बात सही है कि इंडिया इसको किसी और कंट्री के बाउंड्री या एरिया में घुस के इस्तेमाल नहीं करेगा, जबकि इंडिया अपने रीजन में स्थित अंडमान निकोबार आइलैंड और इंडियन ओशन में ही इस एयरक्राफ्ट को चाइना को काउंटर करने के लिए इस्तेमाल करेगा। दोस्तों आप सब लोगों को पता ही है कि चाइना आए दिन इंडियन ओशन रीजन में अपना कदम को बढ़ाने के लिए अपने नेवी के जहाज और सबमरीनों को भेजता रहता है और साथ ही साथ चाइना इंडियन ओशन में बहुत सारा कंट्री में अपना नेवल बेसेस बनाना चाहता है, जिनमें से जिबूटी पहला नेवल बेस है, जबकि पाकिस्तान का ग्वादर में भी चाइना एक नेवल बेस बना चुका है। और दोस्तों ऐसे सिचुएशन में इंडिया को ऐसा सी प्लेन का जरूरत है जो जरूरत पड़ने पे छोटा छोटा आइलैंड जहाँ पे रनवे या फिर लैंडिंग स्ट्रिप नहीं है वहाँ पे बड़े बड़े इक्विपमेंट को लैंड करा पाए। इसके अलावा किसी भी हादसे के सूरत में इस एयरक्राफ्ट द्वारा इंडियन नेवी हादसे के जगह में जाके सर्च एंड रेस्क्यू कर सकता है। दोस्तों ये एयरक्राफ्ट सर्च एंड रेस्क्यू के साथ साथ एंटी सबमरीन के लिए सबमरीन ढूंढने के काम में भी आता है। और इस एयरक्राफ्ट का सबसे खास बात यह है कि कुछ टेक्निकल इशू होने पर यह एयरक्राफ्ट पानी के सतह के ऊपर लैंड कर सकता है और अपने क्रू को सुरक्षित बचा भी सकता है। दोस्तों चाइना के बाद दूसरा जो सबसे बड़ा कंट्री है जिसको इस एयरक्राफ्ट का खरीदारी को लेकर इशू है वो है यूनाइटेड स्टेट। दोस्तों माना यह जाता है कि यूनाइटेड स्टेट इस एयरक्राफ्ट का डील को भी ब्लॉक करना चाहता है, जिसमें यूनाइटेड स्टेट का 2 रीजन है। पहला है जापान को डिफेंस मार्केट में कदम ना रखने देना और दूसरा है जापान का इस एयरक्राफ्ट के बदले में इंडिया को अपना एयरक्राफ्ट ऑफर करना। दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से जापान के ऊपर हथियार बेचने को लेकर पाबंदी है और ये पाबंदी यूनाइटेड स्टेट की तरफ से ही लगाया गया था। पर 2015 में ये पाबंदी हटने के बाद जापान पहला बार दुनिया के सामने अपना मिलिट्री इक्विपमेंट लेके आया और जापान के सामने सबसे बड़ा दोस्त था इंडिया और इसी वजह से इंडिया को जापान अपना सबसे घातक और सबसे टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर एयरक्राफ्ट
बेचने का कोशिश कर रहा है और ये कोशिश यूनाइटेड स्टेट की तरफ से ब्लॉक करने का भी कोशिश किया जा रहा है, क्योंकि अगर जापान डिफेंस मार्केट में कदम रख पाए तो आप सब लोग जानते हैं कि जापानीज टेक्नोलॉजी अमेरिकन टेक्नोलॉजी से काफी गुना अच्छा है और इस वजह से अमेरिका का बहुत नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों देखना यह है कि आने वाले दिनों में इंडिया और जापान के बीच में इस एयरक्राफ्ट को लेके बातचीत कहां तक जाता है और आने वाले समय में जो 2+2 डायलॉग होने वाला है दोनों कंट्री के बीच में, उसमें इस एयरक्राफ्ट को लेके क्या बातचीत होता है और कब तक इस एयरक्राफ्ट का डील को साइन किया जाता है। और दोस्तों हमें देखना यह भी है कि इंडिया 12 से 18 एयरक्राफ्ट ही खरीदता है कि इससे अधिक एयरक्राफ्ट खरीदता है और ये एयरक्राफ्ट का डील किस टर्म्स एंड कंडीशन में होता है और इंडिया को क्या इसमें कोई टेक्नोलॉजी ट्रांसफर मिलता है कि नहीं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट के जरिए बताइए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।